लोगों ने कभी टॉम जेरी शो देखा है? अगर शो देखा होगा तो उसमें आपको मालूम होगा कि टॉम और जेरी का रिश्ता कैसा होता है। वही हाल कुछ ऐसा हो रहा है घर के अंदर रुबीना दिलनायक और अभिनव शुक्ला के बीच में। आखिरकार क्या है पूरा माजरा, चलिए आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं हुरदम ठाकुर स्वागत करती हूँ आप सभी का बॉलीवुड हेडलाइंस में। आपको बता दूं, बिग बॉस के घर में आपको शायद ही ये चीज देखने को मिले, जो 1.5 घंटे का एपिसोड आते हैं उसमें शायद ये चीज देखने को मिले। बता दूं आपको कि मैंने आपको अपनी पास वीडियो में बताया था कि किस तरीके से रुबीना दिलनायक और अभिनव शुक्ला दोनों के बीच में हो चुकी है लड़ाई, जिसमें अभिनव ने कहा कि तुम मुझे ज्ञान मत दो। यहाँ पर रुबीना कहती है कि आप मेरे साथ में रूड हो रहे हो, तो यहाँ पर अभिनव कहते हैं तुम रूड हो रही हो जब मैं अपना कोई पॉइंट ऑफ व्यू। तो देखो माजरा क्या है एग्जैक्टली लड़ाई वाला वो तो नहीं मालूम है, लेकिन हाँ जितनी चीजें हुई है उस हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, हम लाइव फीड में देखते हैं कि जहां जहां रुबीना वहां वहां अभिनव, जहां जहां अभिनव वहां वहां रुबीना, लेकिन दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हैं। बता दूं आपको, दोनों ने एक दूसरे से ना बात करने का डिसीजन लिया है झगड़े में, लेकिन अब जो है बिना बात किए बगैर रह भी नहीं जाया जा रहा है। दोनों ही एक दूसरे के फोकस में आ रहे हैं बार बार कि चलो बातचीत शुरू हो, लेकिन दोनों ही इस बात का इंतजार भी कर रहे हैं कि आखिरकार पहल कौन करे। पर आपको बता दूं तो हुआ ना ये टॉम एंड जेरी वाला लड़ाई झगड़ा। तो क्या कहना चाहेंगे आप इस क्यूट सी फाइट के लिए, रुबीना दिलनायक और अभिनव शुक्ला के लिए? राय नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।